चलो तकबुक्की खाते हैं, कमजोरी लग रही है। हाँ चलो खाते हैं। सिर्फ खाने के बारे में ही सोचता है ना तू? सही कहा। अच्छा सुनो दोस्तों, मुझे मम्मा का कुछ काम करना है, तो तुम लोग जाओ। तू नहीं आ रही? नहीं। ठीक है, बाय, चलो मिलते हैं। बाय। मुझे भी थोड़ा काम है, तो तुम लोग जाकर खा लो। तुम्हें भी? सब होते तो मजा आता। आराम से जाना। सरी, फोटो किस लिए?